صلِّ على سيدنا محمد اللهم صلِّ على سيدنا محمد اللهم صلِّ على سيدنا محمد صلِّ على پکارو سرکار آ رہے ہیں صلِّ على پکارو سرکار آ رہے ہیں اٹھو اے بے سہارو سرکار آ رہے ہیں اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد ابھی میں بلا تاخیر اپنی نہایت واجب الاحترام عزت مقام پرنسپل پروفیسر محمد امتیاز رسول صاحب کو سٹیج پہ بلانے کی التجا کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور آ کر اپنے اختتامی کلمات سے ہمیں دل پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم جناب پروفیسر الطاف صاحب افضل صاحب امیر صاحب عمران صاحب اور میرے عزیز طلبہ و طالبات یہ میرے لیے بڑی سعادت کی بات ہے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ اور ان کے بارے میں بات کرنا اور جیسے ابھی انہوں نے کہا کہ غالب نے یہ کہا کہ یہ تو اللہ تعالیٰ ہی ان کی تعریف کر سکتا ہے تو ظاہر ہے ہمارا تو یہ نہ ہمت ہے اور نہ ہی ہمیں کوئی اتنی علم ہے کہ ان کی بات کر سکیں. بہرحال چونکہ آج کا موضوع جو تھا میرا خیال تھا کہ ہم قرآن اور تعلیم کے بارے میں اس کا ایک سمپوزیم چھوٹا سا کر لیں. بہرحال ہمارے دوستوں نے بہت اچھی باتیں کیں اور بہت ہی خوبصورت, خاص کر جن لوگوں نے نعت پڑھی ہیں بہت ہی خوبصورت انداز میں پڑھی ہیں, میں سب کو بہت مبارکباد دیتا ہوں. ماشاء اللہ بہت ہی ٹیلنٹڈ ہیں اور میں چاہوں گا کہ اس کو آپ نہ صرف اپنی ایز اے ہابی رکھیں بلکہ اس پہ عمل بھی کریں اور اس کو ایکسیل کریں اس میں, اور اللہ تعالیٰ آپ کو موقع دے کہ آپ اور اس کے اوپر ٹیلی ویژن پہ یا اس طرح, میں سمجھتا ہوں کہ کوئی کم نہیں, اگر آپ اس میں کوشش کریں تو آپ کو بھی یہ ایک سعادت مل سکتی ہے اور اللہ تعالیٰ آپ کو اس میں اور زیادہ. اچھا میں اب تھوڑی سی بات, چونکہ علم کی بات ہو رہی تھی اور میری تو ساری زندگی علم کے پھیلانے میں گزر گئی, تو اب علم کیا ہے, میں آپ کے ساتھ تھوڑی سی ایک ریسرچ یا اس طرح کی بات کرنا چاہتا ہوں تاکہ آپ کو علم ہو کہ علم سے کیا مراد ہے. تو اگر آپ ڈکشنری میں دیکھیں تو علم سے مراد صرف یہی نہیں کہ مجھے ایک چیز آتی ہے. مثال کے طور میں سرجن ہوں تو مجھے اپینڈکس کا آپریشن کرنا آتا ہے, تو کیا یہ علم ہے؟ نہیں, یہ انفارمیشن ہے, جب تک میں کروں گا نہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ جب تک آپ اس کو عمل نہیں کریں گے اس کے اوپر, علم اور عمل دونوں تک میں ایک جیسی چیزیں, اور عمل کا نہ صرف عمل ایک دفعہ کرنا ہے بلکہ بار بار کرنا ہے, تجربہ کرنا ہے اس کے اوپر, بار بار آپ ایکسیل کریں اس پہ. تو ایکچولی علم کی اگر نالج کو اگر ہم لیں تو یہ علم ہے. اس سے تحقیق کیا ہے؟ تحقیق کا مطلب ہے کہ نئی اشیاء کو دریافت کرنا, اور جو پرانی اشیاء ہیں جو پرانے ہیں ان کے اوپر اور زیادہ ان کے بارے میں اور نئی باتیں ڈھونڈنا. تو اب یہ کس نے سکھایا؟ یہ قرآن نے سکھایا, رب زدنی علما, ایک آیت, ایک بڑی خوبصورت ایک دعا ہے رب زدنی, کہ اللہ میرے علم میں اضافہ فرما. اس کا مطلب ہے کہ ہم زیادہ زیادہ ہوتا جائے, دن بہ دن ہمارا علم بڑھتا جائے. تو علم یہ جو ہے قرآن نے یہ کہا. ابھی افضل صاحب نے بڑی خوبصورت قرآن کی آیات کا بتایا کہ علم نور ہے اور جہالت اندھیرا ہے, عالم جو ہے وہ آنکھوں والا ہے اور جاہل جو اندھا ہے.
और उसका अबू जहल का नाम इन्होंने दिया। तो आपको पता अबू जहल का असल नाम, असल उसकी कुनियत क्या थी? अबुल हकम था। अबुल हकम, हकम का मतलब हिकमत का बाप, इतना वो अक्लमंद बंदा था, लेकिन चूंकि अंधा था, अकल का अंधा था, इसलिए वो उसको जहल जहल अबू जहल बन गया। हालांकि उस मुआशे में उसका वो एक तरह का रसूल, जब उसकी डेथ हुई, कत्ल हुआ जब बदर के मैदान में, तो रसूल अकरम फरमाया कि ये इस जमाने का फिरौन था। अंदाजा लगाएं आप, यानी रसूल अकरम ने उसको इस अल्फाज में याद किया कि ये फिरौन था। ये तो कहने का मतलब कि इल्म से इंसान, अगर इल्म नहीं है तो अंधा है, इल्म है तो आंखों वाला है, इल्म है तो नूर है, और इल्म नहीं है तो वो अंधेरा है। और हजूर की मिसाल जैसे इन्होंने सहाबिया की बात की कि चढ़ता हुआ सूरज और उस वक्त जो रोशनी होती है वो, तो रोशनी से मिसाल दी रसूल अकरम सल्लम की। तो इल्म के बारे में कुरान, आपको इल्म होगा कि, और मेरी ये एग्री करेंगे कि 6236 आयात हैं कुरान के अंदर। और आपको पता है इल्म और इल्म की अहमियत के बारे में कितनी आयात हैं? तकरीबन 750 और 800 आयात हैं। इससे आप अंदाजा लगाएं कि इल्म के ऊपर कितना एम्फेसिस कुरान ने दिया है। अच्छा, आप इल्म क्यों हासिल किया जाए, क्या मतलब, भाई क्या मतलब है कहने का, इल्म क्यों हासिल करें? कोई रीजन होनी चाहिए ना जी, कि कुछ उसका फायदा क्या होगा इल्म हासिल करने का। तो ये कुरान के ये सारी, चूंकि बहुत मौजू बहुत बड़ा है, और मैं नहीं चाहता कि आपको ज्यादा मैं बोर करूं, तो ये जितनी मैं बातें कर रहा हूँ कुरान के रेफरेंस से बात कर रहा हूँ। तो सबसे बड़ी जो इम्पोर्टेंट बात है, या एक इम्पॉर्टेंट बात है, कुरान क्यों इल्म हासिल करें, कायनात के बारे में तहकीकात करें। और अल्लाह ने फरमाया ये सूरज कैसे चढ़ता है, आसमान कैसे, ये मेरे बुजुर्ग कहीं बैठे होंगे कारी हजरात या हाफिज हजरात, वो बता सकते हैं कि आप तहकीक करें कायनात के बारे में कि सूरज कैसे है, चांद की क्या है, दरिया कैसे चलता है, कश्तियां कैसे चलती हैं। तो तहकीकात की है, देखें इस्लाम ने कितना ज्यादा एम्फसिस दिया तहकीक पर, इल्म पे। दूसरी बात यह कि जिंदगी कैसे गुजारी, बेहतरीन जिंदगी कैसे गुजारी, जिंदगी गुजारनी बेहतरीन जिंदगी गुजारनी, तो कुरान के मुताबिक बेहतरीन जिंदगी गुजारने के क्या सुना है, वो कुरान में दिए हैं, सारे लोग जानते हैं। सूरज, और अभी किसने बातें की, ये जो सच और झूठ की बात की, नेकी और बदी की बात की, फिर ये कि जिंदगी को मुनज्जम किया जाए एक नज़म के तहत, ये नहीं कि हम जो दिल आया कर लिए, नहीं, मुनज्जम। आप जाते हैं बाहर सड़क पर जाते हैं, अगर आपकी ट्रैफिक मुनज्जम नहीं है तो एक्सीडेंट्स ही होते रहेंगे। सो इसी तरह जिंदगी है, अगर जिंदगी मुनज्जम नहीं है तो क्या हुआ, खैरियत है, क्या मसला, मेरी बातें बोर लग रही हैं आपको? तो मुनज्जम जिंदगी गुजारी, नज़म आई। देखा हम रसूल अकरम जैसे नमाज का किसी ने रेफरेंस दिया, सुबह उठते हैं, उसके बाद जोर तक आपके पास एक टाइम होता है कि आप दुनिया के काम शाम करें, फिर असर की नमाज, फिर मगरब, जोर की नमाज, असर की, मगरब, इस तरह। तो ये एक मुनज्जम जिंदगी गुजारी जाए। फिर उसके बाद यह है कि इल्म का मकसद ये है कि हमारे दरमियान जो इख्तलाफात हैं उसको ख़त्म किया जाए। तो जब तक हमें किसी चीज़ का इल्म नहीं है, आप कोई बात कर रहे हैं, मैं कोई बात कर रहा हूँ, वो कोई बात कर रहे हैं, मुख्तलिफ इख्तलाफात हैं, तो उसको, ताकि सोसाइटी में झगड़े जो होते हैं वो इस वजह से होते हैं ना कि जाहिल लोग झगड़ते हैं, जब आपस में इल्म होगा तो वो उनमें इख्तलाफात भी ख़त्म हो जाएंगे। और फिर अच्छे और बुरे की तमीज़ सिखाई जाए कि अच्छा बात, अच्छी बात क्या है, बुरी बात क्या है। आपके वालदा ने आपको बताया कि बेटा ये अच्छी बात है, इस पर चलना है, ये बुरा रास्ता, इस पर नहीं चलना, तो अच्छे और बुरे की तमीज़ सिखाया जाए। और फिर हर जमाने में मसाइल जो इश्यूज आते हैं, जो इंडिविजुअल लेवल पे भी आते हैं, कौमों की जिंदगी में भी आते हैं, मुआशरे में भी आ जाते हैं, मसाइल होते हैं, बेशुमार मसाइल होते हैं, तो वो इल्म से ही सिखाए जाएंगे, ये कुरान में सिखाई जाए। और भी बहुत सारी चीज़ें होंगी, ये तो मेरा एक नाकस इल्म थोड़ा सा है, तो इसलिए मैं आपको बात कर रहा हूँ। तो ये है मुख्तलिफ प्रॉब्लम या मुख्तलिफ इल्म हासिल करने के मकासद, और भी बहुत सारे मकासद होंगे जो कि मुझे नहीं इल्म, लेकिन बहरहाल मैं आपको बता रहा हूँ। उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है जी कि आप लोगों के लिए कि इल्म हासिल कैसे किया जाए। मतलब आमतौर पे तो हम कहेंगे जी आप स्कूल में चले जाएं, कॉलेज में चले जाएं, मदरसे में बैठ जाए, इल्म हासिल किया जाए, तो वो तो एक मेथडोलॉजी है ना जी, लेकिन इल्म को असल कैसे हासिल किया जाए? तो सबसे पहले तो जी इल्म के लिए अपने दिल में ख्वाहिश पैदा करें, मोहब्बत पैदा करें, हुब पैदा करें, और एक शौक पैदा करें कि यार मैंने इल्म हासिल करना है, मुझे इसमें मजा आएगा, मुझे इल्म हासिल करना। तो जब तक आप में शौक नहीं होगा, आपको आप इल्म हासिल नहीं कर सकते। अगर मैं आज डॉक्टर बना हूँ या कोई, आप तो मुझे शौक था कि मैं बनूँ, तो उसके बगैर तो नहीं। ये जी,
दूसरी ये है कि इल्म हासिल करने के लिए सही तरीका इस्तेमाल किया जाए। ये कुरानी मैं आपको आयात के रेफरेंस देखूँ, बहुत लंबा चौड़ा है, बहुत बड़ा है। मैं 750-800 आयात के लिए तो यहाँ ज़्यादा टाइम नहीं हो सकता कि आपके सामने सारी आयात बयान करूँ। तो सही तरीके इस्तेमाल कीजिए। तो सही तरीका मतलब कि मैंने FSC किया, FSC में अच्छे मार्क्स दिए, FSC में कोई बेईमानी करता, कोई और चोरी चकारी करता, कोई नंबर लगा लेता, कोई फेक अपनी डिग्री ले लेता, तो सही तरीका इस्तेमाल किया। फिर ज्यादा से ज्यादा इलम हासिल कीजिए। अभी अफजल साहब ने कहा 18 घंटे पढ़ो, ज्यादा से ज्यादा, और इतना पढ़ो कि आपकी प्यास फिर भी ना बुझे, फिर भी आपका दिल करे नहीं यार और पढ़ा जाए, तो ज्यादा से ज्यादा इलम हासिल किया जाए। और बड़ी खूबसूरत बात है कि कुरान ने ये कही है कि अगर आपको कोई इलम दे रहा है तो उसको दोनों हाथों से एक्सेप्ट करो। सुले करम की हदीस है कि इलम मोमिन की ही मीरास है, जहां से मिले ले लो, चाहे हिंदू दे रहा है, चाहे क्रिश्चियन दे रहा है, यहूदी दे रहा है, दीवार पे लिखा, जहां भी आप उसको एक्सेप्ट करें। अभी इन्होंने गज़वे बदर की मिसाल दी, तो वो जो कुफार थे वो कुरान तो नहीं सिखा रहे थे ना जी, वो तो इल्म ही सिखा रहे थे, पढ़ना लिखना सिखा रहे थे ना। तो रसूल करीम ने उनको और उनको इतना बड़ा मतलब मैं समझता हूँ बहुत बड़ी इज्जत अफजाई की कि उनको उनको एक ऐसे मुकाम पर दिया कि चलो आप इनको सिखाओ और आपको हम माफ़ कर देंगे। तो इल्म सिखाओ जी। फिर उसके बाद जबान, ऐसी जबान में प्यार से, इज्जत से, मोहब्बत से, एक पैलेटेबल, एक अगले आदमी को नहीं कि आप उसके सर पे मार ही दें कि नहीं जी तुम पढ़ो जरूर, नहीं, उसको इज्जत से, मोहब्बत से, ऐसी तालीम और ऐसी जबान में तालीम दें, ऐसे बिहेवियर से जबान के वो उसको एक्सेप्ट करे, वो समझे हाँ यार ये तो मेरे लिए फायदे की बात, अच्छी बात। अगर आप गुस्से से कहेंगे तो हो सकता है वो एक्सेप्ट ही ना करे आपकी बात, और अगर आप उसको प्यार से करेंगे तो वो कहेगा हाँ जी मुझे और जरूरत है इस बात की। फिर ये कि महफूज किया जाए, इल्म को महफूज किया। आप देखें ना कुरान करीम हजरत अबू बकर ने क्यों इतना कहा कि यार ये तो महफूज कर लिया जाए, आदीस का इतना बड़ा जखीरा में मिला वो भी महफूज हुआ। तो इसी तरह और बेशुमार जो लोग हैं जिनकी वो हमें मिला है तो वो महफूज करने से मिला ना जी, कि उन्होंने लिखा था हमें हम तक पहुंचा, अदरवाइज तो नहीं मिलता वो हमें, तो उसको किताबी शक्ल में या जो भी सूरत है, आजकल कंप्यूटर आ गया और भी बेशुमार तरीके आते जाएंगे जिंदगी में, तो महफूज करना पड़ा जरूरी। फिर ये कि जो भी आपसे बात की जाए वो गौर से सुने, देखें देखो जो भी बात आपसे की जा रही है वो आपके फायदे की बात की जा रही है, अगर आप नहीं सुनेंगे तो आपको फायदा ही नहीं होगा, तो ये भी कुरान की बात है। फिर ये कि हमेशा आजजी इख्तियार करें, गुरूर ना करें कि जी मेरे पास बहुत इल्म है और तुम्हारे पास कम है, इल्म ऐसी कोई बात है जिस पर आप गुरूर करें, ये अल्लाह की देन है, अल्लाह ताला ने मुझे यहाँ खड़ा कर दिया आपको वहां बैठा दिया, ये खुदा की कुदरत, खुदा की देन है, तो इसमें गुरूर वाली कोई बात नहीं। मैं अगर मैं गुरूर हो सकता अल्लाह मुझसे ले भी सकता, जिस अल्लाह ने दिया है वो मुझसे ले भी सकता, तो गुरूर नहीं करना चाहिए, क्योंकि गुरूर करने का मतलब है कि आप समझिए कि आप में इतनी आपकी वजह से, ये तो अल्लाह ने दिया आपको। फिर ये है कि जो भी बात की जाए वो बड़ी नपी तुली और विद रेफरेंस की जाए, या उसके उसके साथ कुछ ना कुछ, जैसे हम साइंस में बात करते हैं कुछ ना कुछ उसके साथ जो भी है उसकी आपको रीजंस दें, रीजंस होनी चाहिए कि जो भी आप बात करें उसके। सो ये कहना नहीं जी मैंने कह दिया, अब मैं यहाँ खड़े होकर नहीं जी चूंकि मैं प्रिंसिपल हूँ मेरी बात हम माने, क्यों माने अगर मेरी बात में रीजन ही नहीं है तो आप क्यों मानेंगे, तो रीजनिंग होनी चाहिए, आप उसमें सही कोई रीजन होनी चाहिए कि जी आप। तो ये मैं आपको जो बातें बता रहा हूँ ये कुरान के रेफरेंस से बात कर रहा हूँ, ये ना समझे कि मैं अपनी तरफ से कह रहा हूँ। फिर इल्म, अच्छा इल्म को ठुकराना गुनाह, मैं आपको एक चीज पढ़ा रहा हूँ, अच्छी चीज दे रहा हूँ, आप कहते नहीं मैं नहीं सुनता तुम्हें, तो गुनाह सिर्फ यही नहीं है कि आप नमाज ही पढ़ो, गुनाह ये भी गुनाह है कि आपको एक अच्छी बात बता दी जा रही हो आप कान लपेट के आंखें बंद करके और कान बंद करके कहते नहीं जी मैंने तुम्हारी बात अच्छी बात सुननी नहीं है, तो ये भी एक सही बात है, ये भी एक गुनाह जमरे में आ जाती है। इल्म आलम से ही हासिल किया जाए, और जैसे मैंने पहले आपको अपनी कम बाइके के एहसास दिला दिया कि मैं कोई मुझसे आप सब्जी तो सीख सकते हैं लेकिन अफजल साहब बैठे हैं आप, ये आलम है, ये इनसे आप तालीम इल्म या कुरान और सुन्नत की तालीम, ये ज्यादा आपको तो जो आलम है वही आपको बेहतर बता सकता है कि कैसे क्या है। फिर अंधी तकलीद ना की जाए, देखो ना वो कुरान में आता है जी, वो कहते हैं जी हमारे तो माँ बाप ही ऐसे करते थे, हम आपकी बात कैसे मान लें, अंधे बगैर सोचे समझे जी, चूंकि माँ बाप ने हमारे दादा करते आ रहे थे इसलिए हम भी ऐसे करेंगे, आप कौन होते हमें मना करने वाले, वो बुतों की पूजा करते थे वो बेवकूफ थे वो भी अच्छे, तो आप हमें क्यों कहते ना करें, तो अंधी तकदीर जो है ना जी वो नहीं ठीक। फिर इल्म हासिल ना करना गुनाह है,
मैंने ये कि कुरान ने 750 आयत में अगर एक चीज को एम्फसिस दिया है तो इसका मतलब है वो एक नेक काम जो उसने किया, तो अगर आप नहीं करेंगे तो वो भी एक गुनाह के जमरे में आ जाता है। फिर अच्छी बात को बुरी बात में मिक्स ना करें। मिक्सिंग का मतलब है कि आप एक बात अच्छी कर दी दूसरी गलत कह दी अपने मतलब के लिए, तो ना वो अच्छी बात का मजा आएगा ना गलत बात। तो मिक्सिंग नहीं करनी, जो बात करनी है सही स्ट्रेट करनी है और गलत बात को सही बात में मिक्स नहीं करना। आई होप कि आप बोर नहीं हो रहे होंगे, मैंने थोड़ा सा टाइम आपका ले रहा हूं। जो इल्म आपको दिया गया उस पर अमल करना बड़ा जरूरी है। क्यों? इसलिए कि जब तक आप अमल नहीं करेंगे आप में और इल्म हासिल करने की एक ख्वाहिश पैदा नहीं होगी। हजरत इब्राहिम बिन अदम कहीं जा रहे थे तो उन्होंने देखा एक पत्थर पड़ा हुआ था, उन्होंने पत्थर उठाया, उस पर लिखा हुआ था कि जिस चीज पे तुम जो तुम्हें चीज आती है अगर तुम उस पर अमल नहीं करते तो तुम्हें वो ख्वाहिश पैदा नहीं होगी मजीद इल्म हासिल करने। तो ऐसे ही होता है, अगर आप देखें जब तक आप उस पर अमल नहीं करेंगे आपको ख्वाहिश पैदा नहीं होगी मजीद इल्म हासिल करने की, ख्वाहिश पैदा नहीं होगी। फिर नेक्स्ट ये है कि गलत नजरियात, हम एक सोच लेते हैं एक चीज गलत नजरियात, फिर हम दूसरों पे इम्प्लीमेंट शुरू करना शुरू कर, नहीं जी आप इसको मान लें, कोई उसकी रेफरेंस नहीं है या उसमें कोई समझ नहीं है, कोई अकल नहीं है, कोई उसके साथ जोर का या कुरान की उसकी बात नहीं, लेकिन हम एक गलत अपने उस पर इम्प्लीमेंट कर देते हैं कि जी आप करना जरूर है। फिर हर मैदान में इल्म हासिल किया जाए। सुलेकम ने फरमाया इल्म हासिल करो चाहे चीन तक जाना पड़े। तो चीन तक जाने के लिए, चीन उस जमाने में चीन क्या कोई इस्लामी मुल्क था? तो हजूर ने फरमाया तो क्या कि तिजारत की इल्म हासिल करोगे और बेशुमार वहां टेक्नोलॉजी जो उस जमाने में चीन एक जैसे आज है बड़ा एक तरक्की याफ्ता मुल्क था, तो आपने इसलिए हुक्म दिया ना कि आप जाएं वहां से इल्म हासिल करके आए, मुख्तलिफ तरीके सीखे हैं दुनिया में लड़ाई के और इस तरह के टेक्नोलॉजी और बेशुमार चीजें उस जमाने सीखे। फिर इल्म को छुपाया ना जाए, ये बड़ा जरूरी है। देखिए अगर मुझे एक तरीकाकार आता है किसी बीमारी को इलाज करने का तो मेरा ये फर्ज बनता है कि मैं इनको भी बताऊं, आपको सबको बताऊं। नहीं मैं कहूँ नहीं जी मैं अपने पास ही इल्म का रखूंगा ये तरीका था ताकि सारे मरीज मेरे आए और मुझे पैसे मिलते जाए मुझे फायदा मिलता जाए, तो ये गलत बात है। ये जितना अभी बहस की हो रही थी क्यों किताबें भरी पड़ी हैं उनकी, उन्होंने इल्म को फैलाया और उन्होंने हमसे ही लिया, उन्होंने हम कहीं से नहीं, उन्होंने हमारी बातों को नोट किया। तो इसलिए इल्म को जो अगर मुझे एक तरीका इलाज आता है तो मेरा फर्ज बनता है कि मैं दूसरे को बताऊं पहुंचाऊं। वतवासो कुरा वतवासो हक्के वतवासो बिसब्र, ये सूरह असर में कि हक की बात बताए, सच्चाई को बताया जाए फैलाया जाए सोसाइटी में फैलाया जाए, ये नहीं कि उसको छुपाया जाए। फिर ये कि फजूल और खामखा की बहस में ना पड़ा जाए। हम लोग ऐसे ही बहस में पड़ जाते हैं, उससे फिर वो बहस होते होते लड़ाई झगड़े और कत्लो वगैरह तक चली जाती बातें, तो बस ठीक है अस्सलाम वालेकुम जी मैं आपसे ये कुरान की बात कर रहा हूँ कि जी आवाज इस्लाम बस ठीक है जी मैं आपसे बात नहीं करता जी हम इसमें। अच्छा तारीख कुरान में मुख्तलिफ बेश आपको पता है कि मुख्तलिफ जो हैं वाकयात बयान किए गए हैं, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का वाकया, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का वाकया है, हजरत सुलेमान और ज़ुल्क़रनैन और इस तरह के आपके वाकयात पढ़े, तो उसका क्या मकसद? उनसे तारीख है और तारीख एक बहुत बड़ा सोर्स है, बल्कि अल्लामा इकबाल ने कहा कि दिस इज वन ऑफ द सोर्सेज जो कुरान ने जिस पर बहुत ज्यादा एम्फसिस दिया है। तो आप तारीख से इसलिए अमल किया जाता है ताकि उससे सीखें, उन्होंने अच्छी बात है कि उन पर अमल करें, अगर उनसे कोई ऐसी बात होगी तो उस पर ना अमल करें। तो तारीख का मकसद यही है कि हम उसे हासिल करें। अमल के बारे में कुरान की बड़ी खूबसूरत आयत और बताएंगे कि बगैर अमल के ऐसे ही इंसान है जैसे कि वो गधा है उसके ऊपर किताबें ला दी गई हैं। अगर हम अमल ही नहीं करते हैं तो हमारी ये मिसाल है, ये मुझे अरबी नहीं आती लेकिन मेरा ख्याल है कि ये आप इल्म का मकसद मोहब्बत और दोस्ती है। अच्छा जाती पसंद और नापसंद, देखिए मुझे ये भी एक बड़ी चीज़ है, ये इल्म में रुकावट बनती है कि हम जी ये चीज़ मुझे अच्छी लगती ये नहीं लगती, इस तरह नहीं होना चाहिए। आपको इससे बरातर होके हम कहते हैं ना कौमी मुफाद को जाती मुफाद पे तरजीह दो वाली बात हम करते हैं, वो यही है, हम अपने जाती मुफाद को नीचे रख के इससे बरातर होके इल्म खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए और जिसने दिया है उसका भी शुक्रिया अदा करें। ये नहीं कि जी बस ठीक है ये तो जी इनको तो इस चीज की तनख्वाह मिलती थी जो इन्होंने हमें पढ़ा दिया, ऐसी कोई बात नहीं।
उसका भी शुक्रिया अदा करें कि उसने आपको दिया। अच्छा, एक और बात बड़ी खूबसूरत है कुरान ने, ये हम लोग स्पेशलाइज किया जाए। अब इतने देखें बेशुमार फील्ड्स हैं, हजारों के तरह के अलूम हैं, हजारों तरह की टेक्नोलॉजी, हजारों तरह के तरीकेकार हैं, तो क्या एक बंदा हर चीज में हो सकता है हर फन मौला? कभी भी नहीं हो सकता जी। तो इसलिए स्पेशलाइजेशन जो है, और जो जो दुनिया तरक्की करती जा रही है स्पेशलाइजेशन में तरफ जा रही है, तो आप सारे लोग उसमें स्पेशलाइज करें। एक जमाना था हम लोग ऑर्थोपेडिक भी ऑपरेशन कर लेते थे, चेस्ट भी ऑपरेशन कर लेते थे, ब्रेन का भी कई हड्डी, लेकिन ग्रेजुअली ऐसा स्पेशलाइजेशन, उससे इम्प्रूवमेंट भी हुई है और लोगों को ज़्यादा अच्छा, ज़्यादा अच्छी मेडिकल फैसिलिटीज या मेडिकल मैनेजमेंट होनी शुरू हो गई। तो स्पेशलाइजेशन का यही मकसद है हर फील्ड में, इस तरह कंप्यूटर में है, इसी तरह बाकी फील्ड्स में है, तो ये सारी बातें जो है ये आपको स्पेशलाइज करना चाहिए। पाल का बड़ा खूबसूरत शेर है, आईने नौ से डरना तर्ज़े कौन पढ़ना। मैं पहले भी बता चुका हूँ कि हमारे वो रसूल अकरम, कुरान में भी ये लिखा गया रसूल अकरम, वो कहते जी हमारे तो माँ बाप ऐसे करते थे, मैं पहले भी मिसाल दे चुका हूँ। तो इस चीज़ से भी तरक्की तब ही होती है। रसूल अकरम की हदीस है कि मुसलमान का आने वाला दिन आज के दिन से बेहतर है, तो कल का दिन आज के दिन से बेहतर होना चाहिए। अगर नहीं है बेहतर, तो इसका मतलब कि हम खड़े हैं, हम ये पानी, पानी है जो खड़ा पानी, और खड़ा पानी ये भी हदीस रसूल अकरम, खड़ा पानी गंदा हो जाता है। तो कल अगर, आज का दिन अगर कल से मेरा बेहतर नहीं, आज मैंने कोई चीज सीखी नहीं है, तो इसका मतलब मेरा कल का और दिन एक बराबर है, जिसके बारे में रसूल अकरम सल्लम ने नापसंद फरमाया है और कहा जी नहीं आपका बेहतर हो जी। अच्छा, इल्म हासिल करने के लिए सफर किया जाए, बहुत सारे लोग, हजरत दाता गंज बख्श की मिसाल आपके सामने होगी, या और बेशुमार जो कितने कितने हजारों मील सफर करके और जाते थे, और हजरत ये बुखारी शरीफ की आपके सामने मिसाल है कि वो कहाँ कहाँ गए और पर कितने कितने हजारों मील गए, और क्या अपनी जेब से खर्च करके गए ना, जमाने में कौन सा कोई स्पॉन्सरशिप होती थी। और यहाँ तक भी आए कि एक जगह गए और उन्होंने एक हदीस का पता चला, हजारों मील सफर कर गए, तो वहाँ उन्होंने ये देखा कि वो बंदा घोड़े को कोई घास नहीं पड़ा था, लेकिन उसको दे रहा ऐसे कर रहा था ना उसको, तो आप वहीं से मुड़ा है वापस कि नहीं ये तो घोड़े के लिए गलत झूठ बोल रहा है, तो हदीस से तो मैंने सुननी नहीं है, मेरे ख्याल आप इसके बारे में सही बता सकते हैं। लेकिन कहने का मतलब है कि देखें इतनी दूर तक सफर करके गए जाती खर्च पे एक हदीस की खातर, कि यार एक बंदा है वो एक हदीस बयान करता है, और उस हदीस सुने बगैर वापस आ गए कि नहीं ये नाकाबिल एतबार है बंदा जिससे मैंने हदीस नहीं सुनी। अच्छा, इल्म की तरवीज और तशहीर बहुत ज़रूरी है। जितने सोशल मीडिया हमारे पास हैं सब आजकल तो ये कहते हैं एक्सप्लोजन हो गया, ग्लोबल विलेज बन गया, तो इसको तशहीर करनी चाहिए, बताना चाहिए लोगों को कि ये इल्म है इस तरह। उसके बाद हम लोग आपस में बैठते हैं, एक दूसरे का मजाक भी उड़ाते हैं, कई दफ़ा कोई स्टूडेंट सवाल पूछता दूसरा कहता है तुमने ये क्या किया, तुमने गलत सवाल पूछ लिया। नहीं, मजाक उड़ाना, बल्कि आज मैं कुरान सुबह सुना था फिस्क एक लफ्ज इस्तेमाल होता है फिस्क, तो इसलिए ये जो एक दूसरे का मजाक उड़ाते हैं, क्लास में मजाक उड़ाते हैं, नाम रख देते हैं एक दूसरे के बारे में, कोई बैक बाइटिंग करते हैं, तो ये इलम के रास्ते में रुकावट होती है। और बेशुमार लोग होते हैं जो कई दफ़ा छोड़ भी जाते हैं, कई दफ़ा उनमें डिप्रेशन आ जाती है कि मजाक उड़ाया जाता है और इस तरह की बातें या उसके बारे में गलत बातें की जाती हैं। फिर इलम जादू नहीं है, जादू एक डिफरेंट चीज़ है, वो गलत चीज़ है, इलम एक डिफरेंट चीज़ है। रसूल अकरम पे भी ये कहा गया जी ये तो कोई जादूगर है या शायर है या कुछ है, तो इलम जो है वो उसमें फ़र्क है। जादू तो एक इल्यूजन है, ये हजरत मूसा के बारे में पढ़ा होगा, वो तो इल्यूजन है, उसमें वो हकीकत नहीं है। तो इलम हकीकत है, जादू जो वो जहालत है या अंधेरा है। तो आखिर में मैं रसूल अकरम सल्लम की एक दो हदीस आपको बयान करता हूँ इल्म के हवाले से, ताकि आपको पता चल जाए कि इल्म की क्या अहमियत है। तो रसूल अकरम ने फरमाया बेहतरीन इबादत इल्म हासिल करना है। अब देखें मतलब सबसे बेहतरीन अल्लाह रसूल अकरम का इरशाद है, इबादत है ये, इल्म हासिल करना इबादत है। और एक और खूबसूरत, और मुझे ये इतनी पसंद है ये हदीस कि मैं कहता हूँ ये तो मेरे लिए ना एक बड़ी एक तमगा है मैंने यहाँ लगाया हुआ कि आलम के कलम की स्याही शहीद के खून से ज्यादा मकद्दस है। ये मेरा ख्याल है इससे बड़ा तमगा मुझे मेडल नहीं मिल सकता सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से।
और एक और हदीस रसूल अकरम की, इतनी खूबसूरत हदीस है कि आलम का मकाम हाकम के ऊपर है। देखिए रसूल अकरम ने प्रोटोकॉल सेट कर दिया कि आलम हाकम के ऊपर है, यानी आलम को हाकम आता है, हाकम का फर्ज है ये आलम की इज्जत करे। और ये आपको बताऊं, बात लंबी हो जाएगी, जिन कौमों ने आलम की इज्जत की है ना जी, वो आज कहीं की कहीं पहुंची हुई। एक वाक्य से बयान करता हूं तो आगे आपको, कि इशफाक अहमद जो था, एक आपने सुना होगा वो तलकीन शाह और ये जाविया वाला, वो इटली में था, तो उसका मोटरसाइकिल स्कूटर था उसके पास, तो वो कहीं जा रहा था, तो जाहिर है नई जगह होती है, ना लैंग्वेज का कोई पता होता है ना और इस तरह की बातें होती हैं, तो वो उसने कहीं क्रॉस कर दिया, रेड लाइट क्रॉस कर दी या कोई लाइन क्रॉस कर दी होगी, तो पुलिस वाले रोक लिया, कहा जी आप जाएं कोर्ट में जाएं। उसने उसको जैसे होता है यार मुझे तो पता है, कहते नहीं जी आप वहीं जाके बयान करें। खैर वो चला गया, कोर्ट में चला गया, तो आलम उसने पूछा जज जी आप कौन है, कहते जी मैं उस्ताद हूँ, मैं पाकिस्तान उस्ताद हूँ और यहाँ पढ़ने या पढ़ाने आया। वो जज खड़ा हो गया, पूरे जो लोग उनको भी खड़ा कर लिया सब, कि आलम आलम हमारे आ गया कोर्ट में, तुम बैठे खड़े हो जाओ सारे, है जी इतनी इज्जत उसकी। वो कहता मैं शर्मिंदा अपनी जगह की, ये मेरे से मजाक हो रहा है या वाकई सीरियस हो रहा है। कहते नहीं नहीं आप आलम में आप खड़े रहेंगे, ये लोग खड़े हैं जब तक आप खड़े। फिर वो कहता है बड़ी शर्मिंदगी में, कह लगा जी अब आपने चूंकि तोड़ा है उसूल तो तोड़ा है, तो उसूल के मुताबिक आपको थोड़ी जितनी कम से कम सजा हो सकती मैं देता हूं। तो उसने जो भी जुर्माना 2-4-5 रुपए उसको करना किया, लेकिन आप देखिए उसकी इज्जत देखे उस बंदे ने कितनी की, कि जी आलम इसलिए आपको खड़े होना पड़ेगा। तो जिस सोसाइटी में आलम का मकाम ये हो, देखना आज हम यहाँ खड़े हैं तो किस वजह से खड़े हैं, क्लास वन से लेकर हमारे टीचर ने हमें पढ़ाया और यहाँ तक हम पहुँच गए थे। तो उसके बाद इल्म की राह में चलना अल्लाह की राह में चलना, तो इल्म की राह में चलना अल्लाह की राह में, ये हदीस की बात कर रहा हूँ। और हम हर रोज हर दफा नमाज में सूरह फातिहा पढ़ते हैं, सिराते मुस्तकीम की बात करते हैं, तो सिराते मुस्तकीम जो है वो इल्म के, जो ये बात अगर ली जाए तो सही सिराते मुस्तकीम का मतलब ये कि आप इल्म हासिल करेंगे ही तो सही रास्ते पे चलेंगे ना। तो इन अल्फाज के साथ मैं आप हजरात का एक दफा फिर शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे भी सब्र से सुना है, और मैंने भी कोशिश की है कि इस जो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है ये आज का मौका, इसके बारे में हम, और मेरा ख्याल कि इंशाल्लाह आइंदा ना हम इसको मजीद बेहतर करेंगे। इस दफा हम असल में इशू ये हुआ कि हमारे जो मेडिकल स्टूडेंट्स हैं वो इम्तिहान में बिजी हैं, आपको पता ही होगा, तो इसलिए उनको हमने नहीं इस जहमत दी। तो आइंदा हम ना कोई वन डे सेमिनार किया करेंगे इंशाल्लाह अगले साल से ना रसूल अकरम की याद में, और उनको मनाने के लिए और ये ताज़ा करने के लिए कि हमारा असल जो है तलक वो आपके साथ ही है। तो वो जैसे इकबाल ने कहा था ना जी कि मोहम्मद से वफात होने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौहो कलम तेरे हैं। देखें मतलब क्या बात कर दी कि लौहो कलम, कि लिख लो जो लिखना है, और बात ऐसी होती है जो जो चीज़ आप अल्लाह के रसूल अकरम के रसूल के मुताबिक करते जाएंगे तो जाहिर है वो अल्लाह की बातें होंगी। तो अल्लाह ने आपके हाथ में लोहो कलम दे दी, आपके हाथ में कलम दे दिया। तो अब इन अल्फाज के साथ मैं आप हजरात का एक बार फिर शुक्रिया अदा करता हूँ, और उम्मीद करता हूँ कि जो मैंने बातें की हैं और बाकी जो हजरात ने बातें की हैं आप इसको अपनी ज़िंदगी में इन पर अमल भी करेंगे। और जैसे मैंने पहले कहा कि इल्म का मतलब अमल करना ही है, अच्छी बात पे अगर आप अमल नहीं करते तो वो फिर वो इल्म नहीं रहता, वो फिर एक सिंपल इंफॉर्मेशन है, जैसे हम अखबार पढ़ लेते हैं कोई खबर पढ़ ली। तो ये मेरी आपसे एक गुजारिश होगी कि आप इल्म पे इसके ऊपर अमल जरूर करें। बहुत बहुत शुक्रिया जी।